इंदौर में तेज बारिश के कारण प्रजापत नगर में स्थापित गणेश जी की प्रतिमा विसर्जन से पहले ही पानी के तेज बहाव में बह गई। सिर्फ मूर्ति ही नहीं बल्कि पूरा पंडाल और साउंड सिस्टम भी बारिश के पानी में बह गया। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें साफ दिखाई दे रहा है कि तेज बारिश ने कैसे पंडाल सहित गणेश प्रतिमा को बहा दिया। पंडाल